ये सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन है। ये घुमाने वाला हैंड ग्राइंडर है, ये देखिए। ये देखिए एक हमारा काउंटिंग मीटर, जिसमें हम कितनी देर घुमाएंगे काउंट होगा। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, इसमें से यहाँ मेरी तार होके जाएगी और यहाँ से इधर निकलेगी, यहाँ पे सीलिंग फैन लगेगा और इससे वाइंडिंग होगी। ये देखिए, ये घूम रहा है, इसी से वाइंडिंग होती है। स्टार्टर यहाँ लगेगी। ये देखिए, ये पंखा का स्टार्टर यहाँ पे लगेगा